भैया जी अब बुलेट आई है स्टैंडर्ड अपने तो रहे, इसकी किक बहुत हार्ड है भाई। एक बार देखो भाई, यो देखो इतनी हार्ड किक है भाई, खड़ा भी हो जान जब भी नहीं लगती भाई। तो भाई देखेंगे इसने खोल के और कराएंगे इसकी ओके रिपोर्ट ही, दिखावाएंगे इसने ठीक करके भाई। तो भाई अपन कर दी इसकी ओके रिपोर्ट ही, किक होगी है बिल्कुल सॉफ्ट, कती हल्की होगी है भाई, दिखावाएंगे स्टार्ट करके। तो देखो भाई